और بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. محترم بھائیوں بزرگوں دوستو, ایک ہفتے کے بعد ہمارے سامنے جو مبارک مہینہ آنے والا ہے اس کو رمضان المبارک کا مہینہ کہتے ہیں. یہ مہینہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے مسلمانوں کو خصوصی طور پر عطا کیا گیا. جو رحمتوں والا ہے, برکتوں والا ہے, اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بے شمار رحمتیں, بے شمار برکتیں اس مبارک مہینے میں نازل ہوتی ہیں. ایسی ایسی فضیلتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مبارک مہینے کی بیان فرمائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے میں آخر ہفتے میں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کو وعظ فرمایا, اور اس وعظ میں ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ, تم پر ایک مہینہ آنے والا ہے جس کو رمضان کا مہینہ کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک مہینے کے روزوں کو فرض فرمایا ہے, جن کے روزوں اور تراویح کو تمہارے لیے سنت قرار دیا ہے. یعنی روزہ جن کا فرض ہے اور رات کی تراویح کیا ہے بھائی؟ سنت ہے. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ, یہ جو مبارک مہینہ ہے, اللہ تبارک و تعالی اس مبارک مہینے میں اعمال کے وزن کو بڑھا دیتے ہیں. فرمایا کہ جو آدمی کوئی نفل عمل کرے گا, اللہ تبارک و تعالی اس کو فرض کے برابر میں ثواب عطا فرمائے, اور کوئی فرض ادا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی 70 فرضوں کے برابر اس کو ثواب عطا فرمائے گا. اس کے بعد فرمایا اس مبارک مہینے میں کوئی آدمی کسی روزے دار کو ایک کھجور کھلا دے, یا اسے ایک گھونٹ پانی پلا دے, یا روزے دار کو ایک گھونٹ لسی پلا دے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پلانے والے کو بھی اللہ تبارک و تعالی اتنا ہی ثواب عطا فرمائیں گے جتنا ثواب روزہ رکھنے والے کو عطا فرمائیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی اس امت کے روزے داروں کی برکت سے, یعنی رمضان کی برکت سے, روزانہ افطار کے وقت میں 70,000 جہنمیوں کو نجات عطا فرمائیں.
جو لوگ 70,000 جہنمی ہیں یعنی روزانہ افطار کے وقت میں 70,000 لوگوں کو جہنم سے نکالا جائے گا اور ان کو جہنم سے آزادی عطا کی جاتی ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب رمضان کا اخیر وقت ہوتا ہے اس وقت میں اتنے لوگوں کو جہنم سے نکالا جاتا ہے جتنوں کو پہلے دن سے لے کے اس وقت تک نکالا گیا. اتنے روزے داروں کو اللہ تبارک و تعالی جہنم کے عذاب سے خلاصی اور آزادی عطا فرما دے. اتنا مبارک مہینہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم تمام کو عطا فرمایا ہے. بے شمار فضائل بیان فرمائے اور یہ فرمایا آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ روزے دار کے منہ سے جو بو نکلتی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک مشک کی خوشبو سے زیادہ بہتر ہے. بے شمار فضائل بیان فرمائے روزے دار کے لیے. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر عبادت کا بدل اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا ہے کہ کس کا بدل کیا عطا فرمائیں گے, لیکن روزے دار کے لیے فرمایا کہ روزے دار وہ خالص روزہ میرے لیے رکھتا ہے. کس کے لیے رکھتا ہے بھائی؟ اللہ کے لیے. آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کو 50 لوگ دیکھ رہے ہیں, سینکڑوں لوگوں کی نظر پڑ رہی ہے کہ بھائی یہ صاحب نماز پڑھ رہے ہیں. اور کوئی آدمی اگر زکات کا مال تقسیم کر رہا ہے تو سارے محلے والوں کو, بستی والوں کو, یا کم سے کم مسجد والوں کو, یا گھر والوں کو, رشتہ داروں کو معلوم ہوتا ہے, یا جو لوگ اس کے پاس سے زکات لے کر جاتے ہیں یا جن مدرسوں کی وہ رسید بناتا ہے سب کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ بھائی انہوں نے زکات کا پیسہ نکالا. وہ عمل بھی کسی سے چھپتا نہیں. حج کے لیے اگر کوئی آدمی جاتا ہے تو اس کے جانے کے 6 مہینے پہلے سے اس کے برادری رشتہ داروں کی طرف سے دعوتوں کا سلسلہ چلتا ہے, اور حج کا وقت قریب آنے تک بیچارے کا وزن 10 کلو بڑھ جاتا ہے, اور کپڑے اور جوڑے تو اس کو اتنے ہدیے میں آتے ہیں کہ اگلے 10 سال بھی اب اس نے نئے کپڑے نہیں خریدا تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ یہ عمل چھپتا نہیں. اور جب وہ حج سے جا کر آتا ہے تو محلے والے, گاؤں والے, بستی والے اس سے ملنے کے لیے جاتے ہیں, سب کو معلوم ہوتا ہے کہ بھئی یہ حاجی صاحب. مگر روزے کا عمل ایسا ہے کہ سوائے اللہ اور اس بندے کے کسی کو بھی پتہ نہیں چلتا کہ یہ روزے دار ہے. ایک آدمی دکان پہ بیٹھا ہوا ہے, اب گاہک آ رہے ہیں جا رہے ہیں مال خرید کر, مگر کسی کو نہیں معلوم ہے کہ یہ روزے دار ہے یا غیر روزے دار ہے. روزے والا جو عمل ہوتا ہے وہ مخفی ہوتا ہے, چھپا ہوا ہوتا ہے. ایک اللہ والوں کا قصہ پڑھنے کو ملا, حضرت علامہ عبد الرحمن ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ, ان کی کتاب میں میں نے یہ واقعہ پڑھا. انہوں نے ایک اللہ والوں کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اللہ والے روزانہ صبح کو جب اپنے گھر سے نکلتے تھے تو دوپہر کا ڈبا ساتھ میں لے لیتے تھے, دکان کے اوپر جاتے تھے, کیونکہ پہلے زمانے میں جو اللہ والے بھی گزرے اللہ والے ایسے نہیں رہتے تھے کہ پھٹے ہوئے کپڑے پہن کے راستے سے گھوم رہے اور سب ان کے آنکھ پہ جو ہے مکھیا بیٹھ رہے. آج ہمارے زمانے میں ایسے لوگوں کو کچھ لوگ اللہ والا سمجھتے, بلکہ وہ اللہ والے ایسے ہوا کرتے تھے کہ وہ دکانداری نہیں کرتے تھے, مگر اپنے دل کے تعلق کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اتنا مضبوط اور اتنا قوی بنا دیتے تھے کہ وہ وقت کے ولی ہوتے تھے. کیا ہوتے تھے بھائی؟ ولی ہوتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے وقت کے امام تھے, ولی کامل تھے. اور کیسے امام تھے؟ جنہوں نے 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی. کتنے سال تک؟ 40 سال تک. رات بھر کیا کرتے تھے؟ رات بھر عبادت کیا کرتے تھے, قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے, تہجد کا اہتمام کیا کرتے تھے. ایسے ایسے اللہ والے گزرے, وقت کے امام تھے. مگر اللہ والے بولے تو یہ مطلب نہیں تھا کہ پھٹے پرانے حال میں رہتے تھے یا لوگوں سے مان کے زندگی گزارتے تھے. اپنے زمانے کے اتنے بڑے تاجر تھے, اتنے بڑے امپورٹر تھے وہ, یعنی ان کا جو مال تھا وہ باہر ملکوں سے آتا تھا. کہاں سے آتا تھا؟
ملکوں سے آتا تھا، ایسے جہاز کیا جہاز ان کے جو ہے بغداد کے اندر اور بصرہ کے کیا بولیں گے اس کو، بصرہ میں جو ہے بصرہ کے اندر وہ عراق کی بندرگاہ ہے، بصرہ کی بندرگاہ پہ جہازوں سے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مال آتا تھا. اتنے بڑے تاجر بھی تھے اپنے زمانے کے، اور اس کے ساتھ میں کون تھے؟ اللہ والے تھے، وقت کے ولی کامل تھے، کہ دن میں دکان کا بھی کام ہو رہا، پڑھنا پڑھانا بھی ہو رہا، مسئلے مسائل کا بھی حل ہو رہا، اور رات میں جو ہے عبادت بھی ہو رہی، سارے کام چلتے تھے ان کے. تو یہ بھی جو اللہ والے جن کا میں واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں، یہ بھی بہت بڑے اللہ والے تھے، مگر ساتھ میں کیا کرتے تھے؟ دکانداری. کیوں کرتے تھے؟ اس لیے کہ یہ نبیوں کی سنت. کس کی سنت ہے بھائی؟ دنیا میں جتنے نبی گزرے، کسی نہ کسی نبی نے کچھ نہ کچھ ذریعے معاش اختیار کیا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام وہ کھیتی کیا کرتے تھے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام وہ نجار تھے، نجار یعنی جس کو ہم لوگ کارپینٹر کہتے ہیں، کہ لکڑی کے دروازے وغیرہ بنانے کا کام کرتے تھے. اور حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام انہوں نے بھی پیشہ اختیار کیا، اور حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام وقت کے بادشاہ تھے، نبی بھی تھے، مگر وہ لوہاری کا کام کرتے تھے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے لوہے کو موم کی طرح بنا دیا تھا، وہ اپنے ہاتھ سے جیسا چاہتے لوہے کو موڑتے، اس کے اوزار بناتے اور اس کو بازار میں بیچتے، اور ان اوزار سے اپنے گھر کا گزر بسر چلاتے. حضرت ادریس علیہ الصلوۃ والسلام وہ کپڑا بنانے کا کام کرتے، اور حضرت میرے اور آپ کے آقا جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کیا کرتے. اس لیے حدیث کی کتابوں میں، سیرت کی کتابوں میں واقعہ ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت ایسی تھی کہ تجارت کی غرض سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ ملک شام کا سفر کیا. جیسے ہمارے زمانے میں بھی بہت سارے تاجر آج کل مال خریدنے کے لیے چائنا جاتے ہیں، بولے وہاں کا مال ذرا سستا ملتا ہے، تو یہ جائز ہے، بلکہ الٹا ثواب ہے یہ، کہ اگر آدمی کی نیت یہ ہو کہ میرے کمانے سے میرے بیوی بچوں کا میں حلال روزی کے ذریعے پیٹ بھروں گا، اور اپنی اولاد کو کسی کا محتاج نہیں رکھوں گا، تو فرمایا کہ اس کا سفر کرنا بھی اس کے لیے ثواب کا ذریعہ ہے، اور اس کا گراہک سے بات کرنا بھی ثواب کا ذریعہ ہے. کیونکہ اس کی نیت کیا ہے بھائی؟ اس کی نیت یہ ہے حلال روزی کا کمانا. تو اللہ والے بھی جتنے گزرے، ان لوگوں نے بھی کچھ نہ کچھ ذریعے معاش اختیار کیا. تو یہ جو اللہ والے ہے جن کا میں واقعہ بتا رہا ہوں، ان کی بھی بیچاروں کی اپنی چھوٹی موٹی تجارت. تو روزانہ یہ اللہ والے اپنے گھر سے دوپہر کے کھانے کا ڈبہ لے لیتے تھے، اور وہ ڈبہ لینے کے بعد دکان پہ جانے کے پہلے راستے میں جو مانگنے والے ہوتے ہیں ان کو وہ کھانا نکال کے خیرات کر دیتے تھے، اور دکان پہ چلے جاتے تھے اور کاروبار میں لگ جاتے تھے، اور شام کو گھر پہ واپس آ کے پھر کھانا کھاتے تھے. اس طریقے سے انہوں نے 30 سال تک روزہ رکھا. کتنے سال تک؟ 30 سال تک وہ نفل روزے رکھتے رہے، مگر نہ گھر والوں کو پتا چلا اور نہ ہی دکان والوں کو پتا چلا. گھر والے یہ سمجھ رہے تھے کہ حضرت روزانہ ڈبہ لے کے جاتے ہیں، اور دکان پہ جو نوکر چاکر رہتے تھے ان کو لگتا تھا کہ حضرت دوپہر کا کھانا گھر سے ہی کھا کے آ جاتے. اس طریقے سے 30 سال تک وہ روزے رکھتے رہے، مگر نہ گھر والوں کو پتا چلا اور نہ ہی دکان والوں کو پتا چلا. تو روزہ ایک ایسا عمل ہے، نماز اگر آدمی پڑھے گا سب دیکھ لیں گے، سب کو دکھتا بھائی کوئی آدمی نماز پڑھ رہا، زکات ادا کر رہا ہے وہ عمل بھی سب دیکھتے ہیں، اور حج کر رہا ہے تو وہ بھی سب کو معلوم ہوتا ہے، مگر روزہ ایک ایسا عمل ہے سوائے اللہ اور روزے دار کے کوئی دوسرا اس کو جان سکتا ہے کیا؟ نہیں جان. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ روزہ یہ میرے لیے ہے، اس لیے روزے کا بدل بھی میں خود دوں گا. کون دے گا بھائی؟ اللہ دے گا.
भाई हमारे जो साथी इधर उधर मस्जिद में मुंतशिर बैठे हुए हैं उन लोगों से मेरी दरख्वास्त से आगे आओ। अभी देखो दूसरी सब पूरी खाली है, दूसरी सब को पुर करो, उसके बाद फिर तीसरी सब पुर करो। क्योंकि हमारी मस्जिद में उमूमन ऐसा होता है, मैं हर जुमा को देखता हूँ और हर जुमा को ये बात बोलता हूँ कि जो लोग ताखिर से आते हैं, हमारे बहुत सारे जो भाई लोग हैं बेचारे, वो अपने कारोबारी मशगूली की वजह से या किसी वजह से जब वो देर से आते हैं तो बीच में पूरी जगह खाली होती है और वो वहां पे खड़े रह के खुतबा सुनते, या फिर जो है उनको अंदर बैठने को जगह नहीं रहती। उसकी वजह ये होती है कि वो ये समझते हैं कि मस्जिद के अंदर क्या हो गई भाई, जगह पूरी फुल हो गई, मस्जिद में जगह की गुंजाइश ही नहीं है, इसलिए वो बाहर ही खड़े हो जाते हैं। अब अगर पहले आने वाले वो पहले आने वाले अगर वो आगे बढ़ते रहेंगे और पहले की सफों को पूर्ण करेंगे तो फिर बाद में आने वाले जो लोग रहेंगे उन लोगों को मस्जिद के अंदर बैठने में क्या रहेंगी भाई, आसानी रहेंगी। मैं हमेशा मिसाल देके भी बताता हूँ कि आप बम्बई की जामा मस्जिद में कभी जुमा पढ़ो, मैं बहुत मरतबा पढ़ चुका हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है, तजुर्बा है कि अजान के बाद आपको पहली सफ में तो दूर की बात, जो जो यानी जो ये जो इसके ऊपर जो फ्लोर के ऊपर मस्जिद है, पहला जो फ्लोर है जहाँ पे मस्जिद है, आपको उसके अंदर भी जगह नहीं मिलेगी। लोग अजान के पहले जाके मस्जिद में जगह पकड़ लेते हैं, पहली सफ, दूसरी सफ, तीसरी सफ में, इशराक पे लोग पहली सफ में आगे बैठ जाते हैं। आप अगर अजान के बाद जा रहे हैं तो आपको ऊपर के हिस्से में जाना पड़ेगा, आपको दिखेगा भी नहीं इमाम साहब कहाँ खुतबा दे रहे, या फिर वहाँ पे बहुत सारी जगह साइड में है ऐसी, वजू खाने के बाजू में और फिर तहारत खाने और वजू खाने के बीच में, वहां नमाज पढ़ना पड़ेगी। उसकी वजह यह है कि वो लोग कदरदान हैं, वो लोग जानते हैं मस्जिद में पहले जाने का सवाब क्या है, पहली सफ में बैठने का सवाब क्या है। हालांकि वहां पे ऐसे ऐसे लोग आते हैं नमाज के लिए जो मिनटों में करोड़ों का टर्न ओवर करते हैं, कितने का टर्न ओवर करते हैं, करोड़ों रुपयों का, मगर अल्लाह ने दीन की समझ दी, अल्लाह ने उनको इतनी अकल दी और वो जानते हैं कि आज अल्लाह ने हमको जो कुछ दिया वो सिर्फ और सिर्फ दीन की बरकत से दिया, तो इसके लिए वो दीन के वास्ते सारी कुर्बानियां देते हैं। यहाँ तक के जुमा की अजान के बाद खरीदो फरोख्त करना हराम और नाजायज। क्या है भाई बोलो, कब है जुमा की अजान के बाद? अब ये कोई मुफ्ती का फतवा नहीं है, समझ में आई बात? ये हुक्म है अल्लाह ताला की तरफ से, कुरान में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअउ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। अल्लाह फरमाते हैं ऐ ईमान वालों, जब तुमको जुमा की नमाज के लिए बुलाया जाए, फसअउ, अरबी के अंदर फसअउ के मायने आते तेजी के साथ, काय के साथ में, तेजी के साथ, और यहाँ पे अम्र का सीगा है, अल्लाह फरमा रहे जल्दी करो, इला ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के याद की तरफ, यानी दौड़ो भागो जल्दी निकल जाओ, काय की तरफ भाई, अल्लाह के जिक्र की तरफ। वज़रुल बैअ, और बाद में और आगे क्लियर किया अल्लाह ताला ने आगे के मैटर को ताकि हमारे समझ में आए। अल्लाह ने कहा खरीदो फरोख्त को फौरन बंद कर दो, समझ में आई बात? तो जो लोगों के ये नुक्ता, ये पॉइंट समझ में आ गया और जो इसके ऊपर अमल करते हैं, अल्लाह ताला उनको रोजियों में वैसी बरकत भी देता है क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म की पाबंदी करते। तो आप देखो, मेरा तो तजुर्बा है, आप जाओ बम्बई को, कभी आपका जुमा के दिन जाना हुआ ना, तो जो मुसलमान ताजिर है वो अजान के बाद में अपनी दुकान पे कपड़ा डाल देते, कपड़ा डाल देते हैं सबाहे, और जो गैर मुस्लिम नौकर रहता उसको बैठने देते, बाकी सब जाते नमाज के लिए, या फिर उन लोगों की तकसीम रहती कि कुछ लोग 1:15 बजे की मस्जिद में नमाज पढ़ के आते, फिर कुछ लोग 1:30 बजे की मस्जिद में चले जाते नमाज पढ़ने। आपने बोले भाई मुझे माल खरीदने का है, वो बोलते नहीं अभी नमाज का टाइम है, अभी दुकान बंद है। अरे दुकान खुली है, खाली आपने कपड़ा लगाए, बराबर है, लेकिन कारोबार अभी बंद है, नमाज के बाद कारोबार शुरू होगा। अरे बाबा मेरे को 1 करोड़ का माल खरीदने का है, मैं फलानी जगह से आया हूँ, मेरे को पूरा ट्रक भर के माल लेने का है, तो वो आपको बोलेंगे आपको ट्रक भर के नहीं, अगर आपको कंटेनर भर के भी माल चाहिए,
अभी आपको हम एक रुपये का भी माल नहीं दे सकते, आप नमाज के बाद आइए। अब मैं आपको ये सुनी सुनाई बात नहीं सुना रहा हूँ, मैंने मेरी आंखों से देखा, खुद मेरी आंखों से देखा। मेरे सामने एक साहब ऐसा बोल रहे थे, एक दुकान वाले, और मैं भी वहीं पर था। तो दुकानदार ने बोला, भाई तू कितना भी बड़ा व्यापारी हो, तुमको एक बार बोल दिए ना, बोले हमने आधे घंटे के बाद आप आइए। वो गैर मुस्लिम था। उसने बोला, मतलब क्या है, मेरे नहीं समझ में आ रहा। बोले देखो भाई, आज हमारा शुक्रवार है, नमाज के लिए सब लोग गए हैं, और हमारे धर्म में ऐसा है, बोले कि नमाज के टाइम पे आधा घंटा कारोबार नहीं करने का। अच्छा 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 ठीक है, बोले फिर मैं क्या करता, ये बाजू की होटल में मैं भी जरा खाना वाना खा के आ जाता, बोले उसके बाद में मैं खरीदूंगा। अब क्या हुआ, वो जो खरीदार था उसके दिल में आपकी इज्जत बढ़ गई, आपकी अहमियत बढ़ गई कि ये ऐसा कैसा दुकानदार है कि हमने तो ऐसे दुकानदार देखे हैं जो कस्टमर के वास्ते मारा मारी करते हो, झगड़े करते, ए बाजू को सरक मेरा गिराए कह, ऐसे झगड़े करते कस्टमर के लिए, और यहाँ पे दुकान पे आए हुए कस्टमर को ये बोल रहे हैं कि भाई आज हमारा जुमा का दिन है और हम क्या नहीं करते, आधे घंटे तक तिजारत बंद। तो ये समझ आना जरूरी, वरना हमारे जमाने का ताजिर और हमारे यहाँ का व्यापारी तो ये समझता है, अरे बोले यार मैं आधा घंटा अगर कारोबार बंद रखूंगा मेरा तो लॉस हो जाएगा, मेरा तो 50 रुपये का घाटा है बोले इसके अंदर। अब उसको 50 रुपये का घाटा नजर आ रहा है मगर करोड़ों रुपये का फायदा नहीं नजर आ रहा है। क्यों? इसलिए कि ये सोच उस आदमी की रहती जिसकी सोच भी एकदम छोटी रही। जो जितनी सोच वाला आदमी रहता वो उतनी ही क्या रखता भाई, बोलो, सोच रखता। मैं ऐसे भी लोगों को पहचानता हूँ, मेरे दोस्त अहबार में है कुछ लोग ऐसे, मैं बहुत पहले से उनको जानता हूँ, कुछ लोग ऐसे भी है, वो रास्ते के ऊपर जो रास्ता रहता ना, आपने देखे होंगे कभी, आप गए होंगे तो आपने देखे, रास्ते पे फुटपाथ पे बहुत सारे लोग सामान बेचते। तो फुटपाथ पे सामान बेचने वाला जिसकी रोजाना की कमाई मुश्किल से 100-150 रुपये जिसको नफा मिलता होगा, मगर जुमा की नमाज के लिए अपने कारोबार को बंद करने वाला, नहीं अजान हो गई अब तो बोले मैं कारोबार नहीं करूंगा, फिर अब अपना वो जो दुकान थी उसको लपेटे, बैग में डाले, बैग रखे बाजू के दुकान वाले के पास में, गए नमाज, आ गए नमाज पढ़ने के बाद, फिर अपनी दुकान खोल दी। किसकी अहमियत? अल्लाह की अहमियत, उसके रसूल की अहमियत, उसके हुक्म की अहमियत। नहीं बोले, कुरान में अल्लाह ने फरमा दिया कि जब तुम जुमा की नमाज, जुमा की अजान सुनो, उसके बाद फिर तुम्हारे लिए कारोबार करना, उसके बाद तुम्हारे लिए तिजारत करना, 5 पैसे का भी लेन देन करना हराम है। और मैं बोल रहा हूँ आपको, मुफ्ती का फतवा नहीं है, बल्कि किसका हुक्म है, ये अल्लाह का हुक्म। कुरान में आयत नाजिल फरमाई, पूरा सूरा है, उसका नाम ही सूरह जुमा है। फरमाया जालिक, और उसके बाद फरमाया वज़रुल बैय, तिजारत को बंद कर दो, बोले अल्लाह का हुक्म। तो ऐसे लोग जब वो ऐसा काम करने लगे, अब विचारों ने जो है उसका एहतमाम किया नहीं, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म की पाबंदी जरूरी है, तो अपनी वो फुटपाथ की दुकान लपेट के रख देते थे। आज अल्लाह तबारक व ताला ने वहाँ के बड़े बड़े मॉल में उनके 4-4 गाले हैं। आज क्या है भाई उनके, आज जो बड़े बड़े मॉल है जहाँ पे जमीन का स्क्वायर फीट का रेट मेरे ख्याल से 50,000 के ऊपर होगा, ऐसे जगहों पर उनके 4-4 दुकानें हैं वो लोगों की, जो आज से चंद साल पहले, 10-20 साल पहले फुटपाथ पे क्या बेचते थे, अपना माल बेचते थे। मगर उन्होंने इस बात को समझा कि मैं अल्लाह के हुक्म के वास्ते और अल्लाह को राजी करने के वास्ते आधा घंटा अगर दुकान बंद करूंगा तो इंशा अल्लाह, अल्लाह की जात से मुझे 100% ही उम्मीद है, अल्लाह मुझे जाया नहीं करेंगे। क्या नहीं करेंगे भाई, अल्लाह मुझे बर्बाद नहीं होने देंगे। और ये अल्लाह का जो है ना कानून है ये, और ये अल्लाह तबारक व ताला का, ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से जो है ना, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ये उसूल है, ये दुनिया के लिए भी आखिरत के लिए भी, कि दुनिया में जिस किसी ने भी दीन के वास्ते और दीन की खातिर और अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए थोड़ा सा अपनी दुनिया का अगर समझो उसने नुकसान किया, तो जाहिर में उसको नजर आ रहा है कि मेरा नुकसान हो रहा है, मगर ये नुकसान नहीं रहता, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ऐसे आदमी को फौरन उसका जो है ना बदल अता फरमाते हैं, दुनिया में ही उसको दिखा देते कि अरे तूने इतनी अजमत की हमारे हुक्म की, तेरे दिल में अजमत थी हमारे हुक्म की और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके की,
और तूने हमारे हुक्म के वास्ते आधा घंटा दुकान बंद रखा जुमा के दिन, हम कैसे गवारा करेंगे कि तेरे घर पे फाका हो या तेरी दुकान का कारोबार कम हो या तेरा 150 रुपये का लॉस। अल्लाह बर्दाश्त कैसे अल्लाह गवारा करेंगे, आप सोचो। अरे सोचने की बात है, मोटी बात है, एकदम मोटी, मोटे अकल की बात है। मिसाल के तौर पे किसी आदमी को हमने कोई काम दिए और उसको बोले भाई तू हमारा ये काम कर, तो बोलता है यार मैं कैसे काम करूँ, मुझे रिक्शे को जाना पड़ता है या मुझे दुकान पे बैठना पड़ता है। तो वो जो आदमी है जो काम से भेजने वाला बोलता है तू काहे को फिक्र कर रहा, तेरे जाने आने का खर्चा भी मेरी तरफ, तेरे को 100 रुपये देता मैं एक्स्ट्रा, चल जा तू मेरा काम करके लाइन। एक इंसान वो ये गवारा नहीं करता कि कोई इंसान दूसरा इंसान उसके लिए टाइम वेस्ट कर रहा हो और वो जो है नुकसान उठाए। एक आदमी बर्दाश्त नहीं कर सकता तो वो अल्लाह तबारक व तआला की जात वराउल वरा, जिन्होंने सातों जमीन और सातों आसमान को बनाया, करोड़ों सितारे सैयारे सूरज चांद को अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया, सारी दुनिया के सारे बादशाहों के खजाने उस अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में है। अरे उसकी जात कैसे गवारा करेंगी कि एक मुसलमान नमाज के लिए अपनी दुकान बंद करके मस्जिद में आया है और मेरे आगे सट्टा रेज है और मैं उसका दुनिया का नुकसान करूं। बोलो अल्लाह गवारा करेंगे? ये खुदा का निजाम ही। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, जो आदमी भी हमारे मौलाना नसीमुद्दीन साहब है मिलता ही औरंगाबाद की, वो अक्सर पुणे को आते रहते, मेरे ख्याल से पिछले शनिचर को भी आए थे, हाजियों को ट्रेनिंग देते, हाजियों की तरबियत करते, तो हमारे उस्ताद भी होना हो तो वो अक्सर एक वाकया सुनाते, प्रैक्टिकल वाकया, कि औरंगाबाद में जो मदरसा है जामिया काशिकुल उलूम, उसके सदर है हाजी नूर मोहम्मद, उनका नाम है हाजी नूर मोहम्मद, मोहम्मद उस्मान ऐसा बागबान बोल के कुछ है उनका नाम। वो हाजी साहब जो है अल्लाह ने आज उनको समझो मदरसे का सदर बनाया, जिम्मेदार बनाया। वो खुद अपना वाकया सुनाते कि भाई हम जो है टोकरे के अंदर गली गली में जो सेकेंड कैटेगरी का जो माल रहता, जैसे आम है, जाम है, अनार है और जो भी फल रहते, एक तो फर्स्ट कैटेगरी का रहता उसको बड़े बड़े व्यापारी जो बेचने वाले रहते गाड़े के ऊपर और जो है शोरूम के ऊपर जो बेचने वाले रहते वो खरीद लेते। उसके बाद उन्हें जो दूसरे कैटेगरी का रहता वो खरीद के टोकरे में रख के हम गली गली में माल बेचते थे। लेकिन मौलाना सईद अहमद साहब, वो औरंगाबाद के अमीर थे, पूर्व सबसे पहले अमीर, उनसे हमारी मुलाकात होना, उन्होंने हमको हमेशा समझाना और ये बोलना कि भाई देखो तुम अल्लाह के दीन के काम में लगो, दीन की मेहनत में लगो और तुम जो है अल्लाह ताला जो भी तुमको कमाई देता है, अभी ये तुम जितनी कमाई कमाते हो उसके अंदर जो है तुम हर महीने को अपने हर साल जो है उसकी ज़कात निकाला करो। तो बोले ये बात उनकी हमारे समझ में आई, हमको उनकी सोहबत मिल गई और उनकी सोहबत मिलने के बाद में फिर हम लोग भी दीन की मेहनत में लगे, अपना वक्त दीन के वास्ते कुर्बान करने लगे। शुरुआत वो ज़माने में 3 दिन निकलना ऐसा था, हमारे ज़माने में जैसे 40 दिन निकलना, क्योंकि 3 दिन निकलने के लिए भी लोग तैयार नहीं होते थे। मगर अल्लाह ने असर भी ऐसा रखा था कि वो ज़माने में जो 3 दिन निकल जाता था उसकी पूरी ज़िंदगी बदल जाती। बोले अल्लाह ने हमारी भी ज़िंदगी को बदल दिया, हम जाकर आए, आने के बाद में फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी समझ दी कि फिर हम जो जितना भी माल होता था उसकी ज़कात निकालने वाले बने, कि नहीं अल्लाह ने फ़र्ज़ किया है। अब वो जब अल्लाह के दीन के काम के लिए लगे, दीन की मेहनत में लगे और फिर उसके बाद में हर साल अपनी ज़कात निकालने लगे, तो कहते थे अल्लाह माफ़ करे मौलाना सईद साहब, हमेशा ये बात फरमाया करते थे कि हाजी साहब तुम अल्लाह के दीन के काम में लगो, अरे ये टोकरी लेके तुम बाजार फिरते हैं अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए ऐसा रोजी का इंतजाम करेंगे क्योंकि तुम उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। कुरान में कहा बोले वमन यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मखरजा وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, कि जो अल्लाह से डरता है कि नहीं मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, मेरे अल्लाह ने मेरे ऊपर फ़र्ज किया नमाज, अब मुझे जाना ही है, और अल्लाह ने मुझ पर रोजे को फ़र्ज किया और अल्लाह ने मुझ पर ज़कात को फ़र्ज किया और अल्लाह ने मुझ पर हज को फ़र्ज किया, जब वो ये सारी चीज़ें अल्लाह से डर कर करता है अल्लाह ताला रोजी के दरवाजे उसके लिए खोल देते हैं। वो कहते थे कि अल्लाह हमको माफ़ करे, हमारे जब वो बात समझ में नहीं आई मगर आज हम देखते हैं कि हमारे इशारे के बगैर मार्केट में किसी भी चीज़ का रेट नहीं तय होता, आज पूरे मार्केट का अल्लाह ने जिम्मेदार बनाया। बोले पूरा पूरे बाजार पे हमारी हुकूमत चलती,
हम जो रेट तय करते हैं वही रेट से पूरे जिले में माल बिकता है, पूरे मार्केट में वही माल, वही रेट से माल उठता है। अल्लाह ने जो है दुकानों का नहीं, दालों का नहीं, पूरे पूरे बाजारों का उनको मालिक बनाया, जो रास्तों के ऊपर टोकरा लेके माल बेचते। ये चीज समझने की है, और वही चीज आज हमारे जमाने में, आज हमारे समझ में नहीं आती है कि आज हमारे नजदीक अजमत नहीं, अहमियत नहीं। मस्जिद में आजान हो रही है और आदमी नमाज के लिए आने को तैयार नहीं, और मस्जिद में आ गया है मगर बेचारे को इतना होश नहीं कि पहली सफ में नमाज पढ़ने पे क्या मिलेगा, दूसरी सफ में क्या मिलेगा, तीसरी सफ में क्या मिलेगा। वो कोने कोपरे के अंदर टेक लगा के ऐसा बैठा हुआ है जैसा कि कव्वाली के प्रोग्राम में शिरकत करने को आया। नहीं, उसको सेंस ही नहीं, इतना होश ही नहीं, समझ ही नहीं उसको कि मैं मस्जिद में आया हूँ तो मस्जिद में आने के बाद पहला काम करने का क्या है। कि जब मैं पहले आया हूँ, जब मैं पहली सफ में बैठूंगा, फिर पहली सफ में नहीं दूसरी सफ में जगह है वहाँ बैठूंगा, दूसरी सफ में नहीं फिर तीसरी सफ में बैठूंगा, बाद की सफ में बैठूंगा, तो पीछे से जो आने वाले लोग हैं, एक कॉमन सेंस की बात है कि वो लोग ये समझेंगे अगर उनको जहाँ जगह मिलेगी वो बैठ जाए, और अगर आदमी नहीं बैठेगा फिर वो कहीं पे भी बैठ गया। अब लोग देखने में मिलता है जुमा के दिन के इमाम साहब खुतबे को खड़े हुए, कम से कम 50 लोग जो है वो खड़े रहते वजू खाने में, ये सोच करके मस्जिद में जगह ही नहीं है। वो ये समझते हैं कि अंदर का पूरा हिस्सा मुकम्मल हो चुका है, हालांकि अंदर तकरीबन 25% जगह बाकी है। अब ये पहले आने वाला अगर पहले बैठता, आगे बैठता, फिक्र के साथ बैठता, तो पीछे से आने वालों को बैठने में जो है आसानी और सहूलत रहती है। और ये कब होता था, अमल कब होता, उस वक्त में जब ये इसके वजन को जानता और जब उसको ये एहसास होता कि अल्लाह तबारक व तआला इस अमल के करने पर क्या दें। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, बात हमने शुरू की थी यहाँ से कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ा जब आदमी रखता है तो फरमाया कि रोज़े का जो सवाब है, अल्लाह फरमाते हैं कि रोज़ा खालिस मेरे लिए होता है, इसलिए उसका सवाब भी कौन देगा भाई, मैं दूंगा। हर अमल आदमी देखता है, नमाज नज़र आ रही है, ज़कात नज़र आ जाती है कि आदमी पैसे तकसीम कर रहा है, और हज से जाकर आया वो भी दिखता है, लेकिन रोज़े का अमल वाहिद ऐसा अमल है जिसको सिवाय अल्लाह से कोई भी नहीं जानता। अब जब रमज़ान का महीना आ रहा है मेरे मोहतरम बुजुर्गों, अभी से फिक्रमंद होने की ज़रूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब से रमज़ान की फिक्र में लग जाते थे, और सहाबा को भी जो है मुतफक्किर किया करते थे कि देखो अभी रमज़ान का महीना आने वाला है तो तुम्हारे ऊपर क्या क्या जिम्मेदारियाँ आने वाली, हमारे ऊपर भी फर्ज है। अब क्या है, इन दिन जो है गिनती के 8 दिन बचे हुए हैं, उसके बाद रमज़ान का महीना शुरू हो जाएगा। हमारा काम है हम फिक्रमंद हो जाए कि इतना बड़ा महीना, वो तो हम खुश किस्मत है जिनको अल्लाह तबारक व तआला अता कर रहा है, वरना वो लोग जो दुनिया से चले जा चुके वो ये रमज़ान से महरूम हो गए। अब हमारा काम है हम उसकी कदर करें, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को पहले से मुतफक्किर किया करते थे। उसकी कदर क्या है, उसकी कदर ये है कि आदमी ये नियत करे कि इंशा अल्लाह चाहे मैं बीमार रहो, चाहे मैं किसी भी हाल में रहूँ, काम में रहूँ, किसी भी मजबूरी में रहूँ, ये मुबारक साल में, ये मुबारक महीने का मेरा एक रोजे का भी नागा नहीं हो, बोलो इंशा अल्लाह, नियत होना चाहिए। सहाबा के ज़माने में सहाबियात कपास के खिलौने बना के बच्चों के हाथ में देती थी और उनको शाम तक रोजे से रखा करती थी, छोटे छोटे बच्चे रोजे रखा करते थे, इतनी उनके नजदीक अहमियत थी रोजे की। और हमारे जमाने में बड़े से बड़ा आदमी जिसके ऊपर रोजा फर्ज है, बेचारे को एहसास ही नहीं है कि अल्लाह ने मेरे ऊपर रोजे को फर्ज किया है, और अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी बड़ी जिम्मेदारी, अरे मैं तो खुश किस्मत हूँ जिसको अल्लाह ने यह मुबारक महीना अता किया, वो इससे गाफिल है, उसको पता ही नहीं है मैं कौन से महीने में जी रहा हूँ। तो ना उसका रोजे का एहतमाम, अरे भाई रोजा रखो, नहीं नहीं बोले मेरे को पूरी खाने की आदत है ना, मेरे को जमता नहीं बोले रोजा रखने, नहीं मेरे को 12 बजे के बाद से चक्कर शुरू हो जाते हैं, जरा जरा की ख्वाहिशात की वजह से, किसी को पूरी की वजह से रोजा नहीं हो रहा, तो किसी का तम्बाकू की वजह से रोजा नहीं हो रहा, तो फरमाया कि किसी का जो है चाय की वजह से रोजा नहीं हो रहा, नहीं बोले मेरे को हर आधे घंटे को एक चाय बनती, उस वजह से मेरे रोजे नहीं होते बोले रमजान। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, अरे ये शैतानी
ख्वाहिशात की वजह से, क्योंकि ये गुटखा पूरी ये सब शैतानी ख्वाहिशात है। सारे अरब मुल्कों में पाबंदी है इसके ऊपर, और वहाँ के सारे उलमा का फतवा है इसके ऊपर कि तंबाकू और गुटखा खाना हराम है, हराम, मकरूह है, तहरीमी है, ये चीज़ें नहीं है उनके नज़दीक, डायरेक्ट उनका फतवा है। और सऊदी हुकूमत का तो कानून है, अगर किसी के पास एक गुटखे की पुड़ी अगर पकड़ी जाए तो वो उसको सिवाय मौत की सजा के दूसरी की सजा नहीं है वहाँ। ये इंसान को तबाह बर्बाद करने वाली चीज़ें। हमारे यहाँ के हाजी साहब 40 दिन का पूरा कोटा लेके गए थे उन्होंने साथ में, बेचारे को सबर नहीं हो रहा था वहाँ पे भी। और वो हाजी लोगों के साथ में जो है मुरव्वत का मामला करते एयरपोर्ट पे, नहीं भाई हाजी लोग हैं जाने दो, बोले हजरत ने लेके गए वहाँ पे, नहीं बोले 40 दिन रोज का मेरा इतने पूरी का एवरेज है तो 40 दिन में इतनी लगेंगी बोले मेरे, तो पूरा लेके गए वहाँ पे। और ले जाने के बाद इत्तेफाक से जो है वो बाहर निकले, उनको मालूम ही नहीं, होश ही नहीं है मैं कहाँ पे हूँ, वो वहाँ पे भी ऐसा समझ रहे जैसा कि मैं हिंदुस्तान में हूँ। जेल में से निकाले और निकालने के बाद तोड़े उसको, वो किसी अरब ने देख लिया वहाँ पे जो है वो फिरते रहते लोग, उन्होंने लेके गए, पकड़ के लेके चले गए उनको। और उनकी जो है कहाँ है क्या है, वो हाथ में बेल्ट था उससे उन्होंने मालूम किए कि कौन से बिल्डिंग में है कहाँ है, पूरा बैग उठा के लाए, देखे तो उसके अंदर पूरे डब्बे भरे हुए हैं। बोले ये तो स्मगलर है, बोले ये हाजी की शक्ल में लोगों को जो है धोखे दे रहा, बोले हाजी के कपड़े पहने, स्मगलर है बोले ये यहाँ पे ये इतना माल काय को लेकर आया है। उसके बाद में उसको लिजा के अंदर डाल दी, और अंदर डालने के बाद में उसको छोड़ने को तैयार नहीं, यहाँ पे मालूम हुआ। फिर वो सारे लोग गए, वो बहुत उसके लिए जो है उसकी उन लोगों की ये करना पड़ी, उन्होंने बोले नहीं कुछ नहीं, बोले इसकी सजा जो है जो सजा है इसको सजा मिलेगी, क्योंकि ये खुद नहीं खा रहा, बोले इसने तो बेचने को लाया, बोले पूरी दुकान भर के लाया यहाँ पर। बहुत मिन्नत समाजत करने के बाद यहाँ से कई लेटर उनको जो है मेल करना पड़ा, उसके बाद में जाके उन्होंने बोले बस हम इतनी रियायत कर सकते इसको थैली हाथ में लेके जहाज में बिठा के देंगे, बोले बस ये हम माफ कर रहे, बोले उसको, यानी इसके साथ में माफी का मामला हुआ, वरना तो उससे यानी सजा से कम का ये मुस्तहिक नहीं था, बोले हज से पहले बेचारे को वहां से रवानगी के आदाब दे दिए और यहाँ पे घर को पहुंच गया। ये इतनी खराब और इतनी जो है इंसान को तबाह बर्बाद करने वाली चीज, जिसकी वजह से आज हमारे मुसलमान रोजा नहीं रख रहे, बोले क्यों नहीं रख रहा, इसकी वजह से नहीं रख रहा। ये वो इंसान है जिसको अहमियत ही नहीं मालूम है कि इतना मुबारक महीना अल्लाह ताला ने हमको दिया है। और जो इसकी अहमियत को जानने वाले हैं वो लोग ऐसे हैं जो आज के जमाने में भी है, जो रमजान के इंतजार में पूरे शाबान के रोजे रखते हैं और फिर रमजान के भी पूरे रोजे रखते हैं, ऐसे भी लोग आज के जमाने में भी मौजूद हैं कि नहीं रमजान का महीना आ रहा है। अब मेरे मोहतरम बुजुर्गों, फर्ज है मेरे आपके ऊपर, हम अभी से फिक्रों में लग जाए कि रमजान का महीना आ रहा है तो कुरान की तिलावत करना है, और रमजान का महीना आ रहा है तो तहज्जुद का एहतमाम करना है, कि कम से कम रमजान का एक महीना हमारी तहज्जुद का एहतमाम होगा तो फिर हमको जो है बाकी के दिनों में फजर की नमाज तो भी कम से कम पढ़ने का मौका मिलेगा। और रमजान का महीना आ रहा है तो इंशाअल्लाह रमजान के मुबारक महीने में हम जो है अपने घरों की अभी घरों में क्या रहता, कुरान वगैरह बराबर नहीं रहते, हम पहले से पूरी तैयारी करके रखेंगे। बाद औकात ऐसा होता रमजान शुरू होता जब आदमी देखता तो घर में कुरान खड़ा हुआ है पुराना है, तो रमजान के पहले से आदमी उसकी तैयारी में लग जाए। और सहर के वक्त में जब उठे तो फरमाया कि ज्यादा से ज्यादा अगर हमसे नहीं हो सकता तो कम से कम 2 रकात तहज्जुद का हम रोजाना क्या करें भाई, एहतमाम करें, क्योंकि पता नहीं हमको अगला जुमा मिलता है या नहीं मिलता है। अभी से हमने फिक्र में लगना चाहिए कि भाई रमजान जब आ रहा है तो रमजान के आने से पहले हम उसकी पूरी पूरी तैयारी कर ले, वरना होता ये है कि शहर के वक्त में आदमी को फिक्र होती है खाने की। अरे बोले मैंने केले लाने का बोला था, लाया गया बोले तूने शहरी को, अरे ये केले देखने का टाइम नहीं है, ये फरमाया कि तहज्जुद पढ़ने का वक्त है, काय का वक्त है भाई, तहज्जुद का वक्त, इफ्तार का वक्त है और हजरत भजिए के गाड़े पे लाइन लगा के खड़े हुए, अरे ये दुआ मांगने का वक्त है, काय का वक्त है ये। अल्लाह तबारक व तआला रोजेदार की दुआ को ऐसे कबूल फरमाते हैं कि पहले आसमान पे आके आवाज लगाते कि है कोई मांगने वाला, मैं उसकी दुआ को कबूल करूँ, और ये मांगने वाला भजिए की दुकान पे खड़े हुआ है।
अभी कहां से उसकी दुआ कबूल होगी? जब मांगने का वक्त है और जब अल्लाह की तरफ से देने का वक्त है, उस वक्त तो हम मांगते भी नहीं और अल्लाह से लेते भी नहीं, और फिर बाद में बोलते कि यार अपनी दुआ कबूल नहीं होती, अल्लाह कहां से कबूल करेंगे। और बुजुर्गों दोस्तों, फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये सिला रहमी का महीना, रिश्तेदारों के साथ, बिरादरी वालों के साथ, पड़ोसियों के साथ, महल्ले वालों के साथ में काय का महीना है भाई, उसमें सुलूक का महीना है। हमारे घर पे अगर हमने 4 आइटम बनाए हैं तो कम से कम पड़ोसी के घर पे भी थोड़ा सा भेजें, बाजू में अपना भाई रहता उसके घर पे भी हम कम से कम भेजें, और अपने वालिद साहब रहते उनके घर पे भी भेजें, क्योंकि अक्सर ऐसा होता वालिदैन बच्चों से अलग रहते, तो वहाँ पे वालिदैन का ख्याल रखना वो ज़रूरी है। वरना आदमी क्या करता कि साड़ू के वास्ते जो है 2 किलोमीटर दूर तक भेजता डब्बा, बेटे को देखे क्या बोले तेरे खालू को देखे आप, और साले के घर पे और सदरे के घर पे एहतमाम के साथ में डब्बे पहुंचते, और बाप का घर बाजू में है, नहीं नहीं बोले अपना हजरत से बात इसलिए करते तो भेजने का सवाल ही नहीं पैदा होगा। अरे जिसके दिल में कीना है उसका रोजा क्या कबूल होगा? जिसके दिल में अपने बाप के लिए कीना है, अपने भाई के लिए, जरा जरा सी बात पे से भाई से नाराजगी, नहीं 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 बोले भाई के घर को तो भेजते ही नहीं बोले, हम हमारी उनकी जमती ही नहीं बोले, भाई के घर पे नहीं जा रहा है इसके घर से जो है खाना, और इसके घर से पड़ोसी के घर पे नहीं जा रहा, पड़ोसी बेचारा फकीर है और दिन भर मेहनत मजदूरी करके 100 रुपये कमाने वाला है, और ये हजरत करोड़पति है, ये 4-5 किलोमीटर दूर साड़ू के घर पे, सतरे के घर पे भेज रहे, और बाजू में पड़ोसी का घर, पड़ोसी के बच्चे बेचारे खजूर के वास्ते तरस रहे, मुझे आप बताइए अल्लाह तबारक व तआला इसके रोजे में क्या बरकत अता फरमाए। इसके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सिला रहमी का महीना है, भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, माँ बाप के साथ, यहाँ तक के पड़ोसियों के साथ भी सिला रहमी की जाए, वरना हमारी प्लेट हमेशा लेवल के लोगों पे जाती, अपने जो लेवल के लोग रहते अपने बराबरी के लोग, बोले पैसे में अपने बराबरी के हैं उनके घर पे भेजो, अब ये पड़ोसी के घर पे देंगे वो क्या देंगे अपने को वापसी में, अरे उससे क्या उम्मीद रख रहा है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं के फरमाया अपने सदकों को और अपने खैरात को किसी से जो है वापसी की उम्मीद से बर्बाद मत करो। कुरान में 3 पारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, इसके लिए बुजुर्गों दोस्तों, अमल हो चाहे कैसा भी हो खालिस अल्लाह के वास्ते होना चाहिए। किसके वास्ते बोलो? अरे गैर मुस्लिम जिनके पास ना ईमान है ना इस्लाम है, वो रमजान के महीने में रोजेदारों के ऊपर पैसा लुटाते हैं, वो फ्रूट के गाड़े खरीद के तकसीम करते हैं, और हम तो ईमान वाले हैं, अगर हमारे हमारे समझो हमारे 2 पैसे से अगर हमारे पड़ोसी का भला होता है, हमारे महल्ले वालों का भला होता है, तो कौन सी बुरी बात है? उससे ज्यादा हम इस बात के हकदार हैं कि हम 100 रुपये 200 रुपये थोड़ा ज्यादा खर्च कर दे रोजाना इफ्तार के लिए कि नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मेरे खजूर खाने से और मेरे फ्रूट खाने से और फल खाने से और मेरे एक लुकमा खिला देने से कोई रोजेदार अगर इफ्तार करेगा तो मुझे भी वही सवाब मिलेगा जो अल्लाह तबारक व तआला उसको सवाब अता फरमाए। अल्लाह